दिल्ली में यूं तो सड़कें सालों भर जाम रहती हैं, लेकिन बरसात के मौसम में और भी ज़्यादा। इस पर अगर नालियां जाम हो जाती हैं, तो सड़कें कुछ और भी भयावह हो जाती हैं। सड़कों के गड्ढे गंदले पानी में दिखाई नहीं पड़ते। साइकिल, मोटरसाइकिल, स्कूटर ही नहीं, बसों के लिए भी सड़क पर चलना दूभर हो जाता है, खासकर लो फ्लोर की बसों का चलना। ये बसें समतल सड़कों के लिए ही उपयुक्त हैं। जहां कहीं गड्ढा होता है, इसकी सतह सड़क से रगड़ खाने लगती है। पिछले दिनों दिल्ली में खूब जमकर बारिश हुई, तब ज्यादा गड्ढों वाली सड़कों पर लो फ्लोर वाली बसों का आवागमन रोक दिया गया। सामान्य बसों के लिए भी सड़कें कम मुसीबत लेकर नहीं आईं। जहां भी अंडरपास बने हैं, उनमें जहां तहां बसें फंसती ही रहीं। ज्यादा पानी की वजह से अंडरपासों में इनके इंजन बंद हो जाते हैं और अंडरपासों में तेजी से भरते पानी के तेज निकास की व्यवस्था न होने की वजह से बसों में सवार यात्रियों के लिए भी जान जाने का खतरा पैदा हो जाता है। दिल्ली ही नहीं, आसपास के सभी शहरों फरीदाबाद, गुड़गांव, बहादुरगढ़, लोनी, गाजियाबाद, नोएडा की स्थिति एक सी ही है। अंडरपासों में कारों के डूबने, फलतः उनमें सवार व्यक्तियों के मरने की खबरें अब नई नहीं हैं। पैदल यात्री भी अंडरपासों में तेजी से बढ़ते पानी की चपेट में आकर डूब मरते हैं। सड़कों पर जब पानी भर जाता है, तो पैदल यात्रियों के लिए इन पर चलना आसान नहीं रहता। कपड़े गीले हो जाते हैं, पाँव में कंकड़ चुभते हैं और ज़्यादा गहरे पानी का अंदाजा नहीं लगता। आसपास से गुजरती मोटर गाड़ियों के बीच पिस जाने का भी भय बना रहता है। दिल्ली की नांगलोई वाली सड़कें तो कुछ ज़्यादा ही मुसीबत लेकर आई हैं। चाहे वे सड़कें राष्ट्रीय राजमार्ग हों या राज्य सरकार की सड़कें हों या नगर निगम की सड़कें या गलियां, बरसात के मौसम में पानी से लबालब भर जाती हैं। वे मुंडका से कराला जाने वाली सड़क के आसपास रहने वाले लोग सरकार से यूं नाराज हैं कि उन्होंने आगामी चुनाव के बहिष्कार का नारा दिया है। इस आशय के बोर्ड उन्होंने जगह जगह लगा रखे हैं। दिल्ली की सड़कों पर मोटर वाहनों की भरमार है, इसलिए सड़कों पर वजन बहुत पड़ता है। इस वजन के कारण सड़कें ज़्यादा टूटती हैं। हमारे देश में भ्रष्टाचार बहुत है, इसलिए सड़कों के निर्माण में जो सामग्री लगाई जाती है, उसकी गुणवत्ता भी हमेशा संदेह के दायरे में होती है। बरसात के समय में चाहे कुलतार वाली सड़कें हों या सीमेंट और गिट्टी से बनी सड़कें, जब वे टूटने लगती हैं तो टूटती ही चली जाती हैं। लांगलोई की आवासीय बस्तियों का बहुत बुरा हाल है। जैसे तैसे बने मकान लगातार सड़कों से नीचे होते जा रहे हैं। इसका फल यह हुआ है कि जिन घरों में सीधे पानी नहीं घुसता, उन घरों में लोग सीलन से परेशान हैं। गलियों में कीचड़ ही कीचड़ है, लोग बच बचाकर आते जाते हैं। सूखी नहर वाली सड़क तो और भी अधिक गीली रहती है। इस बस्ती में रहने वाले एक सामाजिक कार्यकर्ता नानू प्रसाद गुप्ता का कहना है कि बरसात ही नहीं, हर हमेशा हमारी गलियां और सड़कें गीली ही रहती हैं। इसका मुख्य कारण यह है कि हमारे यहाँ का सीवर सिस्टम ठीक नहीं है। बस्ती नीची है और जल निकासी का रास्ता प्रॉपर नहीं है। बस्ती का पानी आम दिनों में भी खाली प्लाटों और जमीनों में जमा होता रहता है। जिन जमीनों को सरकार ने अपनी परियोजनाओं के लिए अधिकृत किया है, उन परियोजनाओं पर भी सरकार काम नहीं कर पा रही है, क्योंकि उस जमीन पर जल जमाव है। नांगलोई और मुंडका में बहुत सारी औद्योगिक इकाइयां हैं। इन इलाकों की सड़कें और गलियां भी बस्तियों जैसी दुर्वस्था की शिकार हैं। इतना ही नहीं, नांगलोई क्षेत्र से गुजरने वाली दिल्ली रोहतक रेल लाइन पर भी पानी पसर जाता है। इस पानी में इतना गलीज मिला होता है कि पैदल चलने वालों के पैरों में खुजली होने लगती है और दूसरी तरह के चर्म रोग भी होते रहते हैं। केवल मेट्रो रेल की लाइन नहीं डूबती, क्योंकि वह ऊपर ऊपर खंभों से होकर गुजरती है, लेकिन मेट्रो स्टेशन तक तो जाने के रास्ते हैं ये सड़कें और गलियां ही, जिन पर पानी भरा होता है। हमने नांगलोई का जिक्र एक उदाहरण के तौर पर किया है। ऐसी स्थिति दिल्ली के विभिन्न इलाकों में भी है। रोहिणी क्षेत्र में ऐसी सड़कें कम नहीं हैं। स्थानीय निवासी अपने घर के सामने के गड्ढों को भरने के लिए मलबा डाल देते हैं, लेकिन इससे सड़क की स्थिति सुधरती नहीं, केवल जल जमाव का स्थल थोड़ा आगे पीछे हो जाता है। गड्ढों से बचने के लिए सभी वाहन चालक थोड़ी ऊंची जगह की ओर संकेंद्रित होने लगते हैं।
इससे जल जमाव के साथ साथ वाहन जाम की समस्या जटिल होती जाती है।